हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे फैक्ट चैनल में। आज लोगों को ऐसे ऐसे फैक्ट वीडियो दिखाने वाले हैं जिसे देख आप हंसी के मारे पेट पकड़ लेंगे और लास्ट वाला देख तो आप। क्या तो बात है। चलिए शुरू करते हैं। नंबर 1, ये भाई साहब तो एक साथ चार चार सिगरेट पीते हैं। नंबर 2, ये देखिए इसी आदमी की तलाश थी। नंबर 3, इन भाई साहब को देख लिए बुलेट चला रहे हैं, ट्रैक्टर। इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास। नंबर 4, इन भाई साहब को ऑस्कर अवार्ड मिलना चाहिए। नंबर 5, ये बुलाती हैं मगर जाने का नहीं, मैडम डरा रही है, बच्चे दोनों डर रहे हैं। नंबर 6, ये गांव का जो भी होगा कंडक्टर यही कह के उतारता होगा, चल भोसड़ी के। वीडियो में जरा भी हंसी आई है तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब।